The artist this evening with you is Mr. Somesh Mathur. Somesh is an outstanding musician with a distinct style of his own. He is an MBA, Master's in Business Administration from MS University in Baroda, and a Sangeet Visharad in Hindustani classical music. He belongs to Lucknow, UP, and has trained in Hindustani classical music, mostly under his own parents, who are eminent classical musicians in their own right. His father, Mr. Sarvesh Chandra, is a classical vocalist who has sung for a long time from All India Radio, Lucknow and Allahabad. Also, his mother, Mrs. Sudha Mathur, is violinist of a very high caliber. At a young age of 25 years, Somesh has already given over 200 programs in India and abroad, US, Canada, and Europe. This is his second trip to Canada. He was here a little over 3 years ago. In India, he gave his first performance at the ITC Sangeet Research Academy, Calcutta, in front of such great names like Master Ustad Nisar Hussain Khan Sahab, late Ustad Latafat Hussain Khan Sahab, Pandit Gyan Prakash Ghosh, Srimati Malavika Kanan, and Pandit Shiv Kumar Sharma. Somesh is coming out with a new ghazal album in which he has given ghazal a new identity. His album will be entitled It's a Brand New Sound, both in instrumental and composition form. And people are really loving it. He has already taped a few tracks. Apart from singing, Somesh also plays the harmonium, tabla, guitar, and western drums. He's also an ardent fan of hard rock. In the debut ghazal album, Ek Nayi Baat, Somesh had given the complete music of all the compositions. This album has been widely appreciated and reviewed in the Indian press. The album has already achieved sensational sales. So, Bhaiyo Beno, I have great pleasure in introducing to you and presenting before you tonight, Somesh Mathur. Accompanying Somesh on tabla is a well-known tabla artist from Ottawa, Mr. Shiv Naimpally. Shivji is a disciple of Pandit Nikhil Ghosh of Bombay, who was recently awarded Padma Vibhushan in India. Mr. Shiv Naimpally lives in Ottawa and works for Bell Northern Research. He has played tabla over 20 years. He doesn't look that old, but this is what he says, so you got to believe him. In Ottawa and Toronto, perhaps in Ontario, I don't know which cities, he has played tabla with visiting artists such as Pankaj Das, and recently he even played with Srimati Lakshmi Shankar, internationally renowned classical vocalist, Mrs. Lakshmi Shankar. India-Canada Association in the month of October has also been celebrating Mahatma Gandhi's birth anniversary, and there was a seminar that was held a couple of weeks ago in Concordia University, and he was planning on organizing an evening on for Gandhi Jayanti, which would have included some bhajan singing, etc. So I persuaded him to postpone that evening and combine it with tonight's program. So we requested Somesh-ji this evening to start with a couple of bhajans which were somehow associated with Mahatma Gandhi. After that, he will take over and sing whatever pleases him. And I'm sure you will enjoy whatever he has to offer to you tonight. Sure. So ladies and gentlemen, sure. Once again, I have a great pleasure, a very personal pleasure. I always take pride in presenting before you such artists of eminence like Mr. Somesh Mathur and Shiv Naimpally. Thank you.
सकल लोक मां सहु ने वंदे
nindana kare ke nire sakal lok ma sakal lok ma sakal lok ma sakal lok ma sahune vande nindana kare kaani re vaachuka jhuman nishchal rakhe vaachuka jhuman nishchal rakhe dhan dhan janani teni re vaachuka jhuman nishchal rakhe vaachuka jhuman nishchal rakhe dhan dhan janani teni re vaishnav jan to tene kahiye je peed parai jaane re वण लोभी ने कपट रहित छे वण लोभी ने कपट रहित छे काम क्रोध निवार्या रे वण लोभी ने कपट रहित छे वण लोभी ने कपट रहे तुझे काम क्रोध निवार्या रे धड़ नरसइयों तेनु दर्शन करता धड़ नरसइयों तेनु दर्शन करता गुड़े एको तेरे तार्या रे वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे पर दुखे उपकार करे तुए पर दुखे उपकार करे तुए मन अभिमान ना वैष्णव जन तो तेने कहिए जे पीड़ पराई जाने रे वैष्णव जन तो तेने कहिए जे Ah!
के प्रभु गिरधर नागर मेरा प्रभु प्रभु मेरा के प्रभु गिरधर नागर मेरा के प्रभु मेरा के प्रभु गिरधर नागर हरख हरख जिस गायो पायो जी मैं हरख हरख जिस गायो पायो जी मैंने राम रतन धन पायो पायो जी मैं राम रतन धन राम रतन धन पायो। अब मैं थोड़ा पानी पीता हूँ। के बड़े मशहूर शायर की गजल से जनाब फिराक को पूरी तरह राग मिश्र खमाद से ताल्लुक रखती है। गजल की तर्ज Thank you.
जाना आज तक क्या खुशी है हमारी जिंदगी क्या जिंदगी है हमारी जिंदगी क्या जिंदगी है न जाना आज तक क्या जिंदगी है
जाना आज तक क्या शह खुशी कुछ न पूछिए
वो जान बूझ कर वहाँ वो जान बूझ कर वहाँ अनजान बन गए वो जान बूझ कर वहाँ अनजान इतनी है शेख जी इंसानियत की बात तो इंसानियत की बात तो इंसानियत की बात तो इंसानियत की बात तो इतनी है शेख जी बदकिस्मती से आप भी बदकिस्मती से आप भी इंसान बन गए बदकिस्मती से आप भी इंसान बन गए जो लोग जानबूझ के नादान बन गए दामन फितरत में ए अदम पता विश्वनाथ कांटे बहुत थे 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 दामन फितरत में ए अदम कुछ फूल और कुछ मेरे कुछ फूल और कुछ मेरे अरमान बन गए कुछ फूल और कुछ मेरे अरमान Oh.
हमसे अजनबी की तरह किया है प्यार जिसे हमने जिंदगी की तरह अब इसको आपकी सुनी हुई तर्ज में किया है प्यार जिसे हमने जिंदगी की तरह किया है प्यार जिसे हमने जिंदगी की तरह वो आशना भी मिला हमसे अजनबी की तरह किया है प्यार जिसे हमने जिंदगी की तरह ये चीज अच्छा हुआ है अमेरिका में नहीं हुई नहीं तो इसकी 10 दिन सेनेट की उसकी मीटिंग चलती रहती बढ़ा के प्यास मेरी उसने हाथ छोड़ दिया ये मुमकिन नहीं यहाँ पे बढ़ा के प्यास मेरी उसने हाथ छोड़ दिया वो कर रहा था मुरव्वत भी वो कर रहा था मुरव्वत भी दिल लगे की तरह वो कर रहा था मुरव्वत भी दिल लगे की तरह वो आशना भी मिला हमसे अजनबी की तरह किया है प्यार वो दूसरी वाली बढ़ा के प्यास मेरी उसने हाथ छोड़ दिया बढ़ा के प्यास मेरी उसने हाथ छोड़ दिया वो कर रहा था मुरव्वत दिल लगी की तरह वो कर रहा था मुरव्वत दिल लगी की तरह वो आशना भी मिला हमसे अजनबी की तरह किया है प्यार जिसे हमने जिंदगी की तरह मक्ता पेश खिदमत फजील शिफाई साहब की नजर है कभी न उसके लिए कभी ना सोचा था हमने कतील उसके लिए करेगा हम पे सितम करेगा हम पे सितम वो भी हर किसी की तरह करेगा हम पे सितम करेगा हम
वो भी हर किसी की तरह वो आशना भी मिला हमसे अजनबी की तरह किया है प्यार जिसे हमने जिंदगी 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 की तरह किया है प्यार. दोनों तर्जों को मिलाना मुश्किल काम है क्योंकि की हारमोनीज अलग है दोनों की. जिगर मुरादाबादी साहब की गजल पेश कर रहा हूं. सहर का वक्त है सहर का वक्त है और जाम में शराब नहीं सहर का वक्त है और जाम शराब नहीं ये आफताब का धोखा है. सूरज को आफताब कहते हैं. ये आफताब का धोखा है आफताब नहीं शहर का वक्त बनाए
हर भाग से ताल्लुक रखती है नजर की तड़। थोड़ा बंधे हुए ताल में सम पे आने पर मजा कुछ और है। का जो चलन है पकड़ है खास आगरा घराने से ताल्लुक रखता है। मेरे वालिद साहब से मैंने तालीम भी जो सीखा था। किसी के पीने पे किसी के आईने से कहता है
घरौंदों में एक उम्र बितानी है, इस पर ये हिदायत है, इंस्ट्रक्शंस गाइडेंस है, इस पर ये हिदायत है, ये बात छिपानी है। मसीहा की
अगले वर्ष गुड़ी शेर पेश कर रहा हूं। पत्थर के बुतों से यूं फरियाद नहीं करिए, पत्थर के बुतों से यूं फरियाद नहीं करिए, अवतार हुए हो इस शेर को विश्व हिंदू परिषद के सामने गाना खतरनाक हो सकता है। मैं तो कह दूंगा रंजना जी ने लिखा है, मेरा कह ये भी सीखो कि मॉन्ट्रियल में -25 पे जाता है, मैं उंगलियां चलने लगूं। जीना है तो जीना है जीना है तो जीना है तो जीना युग के अंदाज भी कुछ सीखो, हालात के हाथों से हर सांस चुरानी है, कागज के घरों दो के घरों दो एक उम्र बितानी है, इस पर ये हिदायत है, ये बात छिपानी है, कागज के एक उम्र बितानी है, एक उम्र बितानी है, एक उम्र बितानी है। Thank you.
जो लोग निकल गए वो सब बीएचपी वाले थे। दिल नादान तुझे हुआ क्या है, तुझे हुआ
से वफा की है उम्मीद जो खास तौर से मेरे लिए काफी कुछ लिखा है जनाब इस्माइल मंसूर साहब उनकी एक गजल पेश कर रहा हूं
संसार पर। किसी ने रखे हैं फूल सजाकर मजार पर, शायद गए वो अश्क बहाकर मजार पर। किसी
तरण पेश करो। मंसूर आरज़ूए सब हाक हो गई, मंसूर आरज़ूए मंजर को ये देख ले आकर मजार पर, मंजर को ये देख ले आकर मजार पर, शायद गए वो अश्क बहाकर ने रखे हैं फूल सजाकर मजार पर, शायद गए वो अश्क बहाकर मजार पर, किसी ने रखे हैं फूल सजाकर मजार पर। एक गजल उसके बाद इंटरवल करेंगे, एक गजल के बाद। I'm not afraid to
बड़े दुख की बात है। मैं जब जानू कि ये जज्बा मेरा नाकाम हो जाए, मैं जब जानू कि ये जज्बा मेरा, मैं जब जानू कि ये जज्बा मेरा नाकाम हो जाए, कि मंजिल दूर हो और रास्ते में शाम हो जाए। गज़ब है जुस्तजूए दिल का ये अंजाम हो जाए। अड़चन महसूस होती है अभी तो दिल में हल्की सी, अभी तो दिल में हल्की सी खलिश महसूस होती है। बहुत मुमकिन है कल इसका मोहब्बत नाम हो जाए, बहुत मुमकिन है कल इसका मोहब्बत नाम हो जाए, कि मंजिल दूर हो और रास्ते में शाम जब है जुस्तजू दिल का ये अंजाम हो जाए, कि मंजिल दूर हो और रास्ते में शाम हो जाए। गज़ब है जुस्तजू दिल का ये अंजाम, ladies and gentlemen, this handsome young man is not merely a ghazal virtuoso. He's a master's in business administration and a sangeet visharad. And I must also acknowledge the terrific support that Mr. Shiv Naimpally is giving at Tabla.